क्या आपने कभी सोचा है कि इस दुनिया में 8 अरब लोग हैं, लेकिन किसी की भी शक्ल एक दूसरे से नहीं मिलती। हर किसी के फिंगरप्रिंट्स एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। ना ही सबका दिमाग एक जैसा सोचता है, यहाँ तक कि हर किसी की आवाज़ भी मुख्तलिफ है। तो यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि जब कुदरत ने ही हमें एक दूसरे से अलग बनाया है, तो हम क्यों अपना मवाजना किसी दूसरे से करते हैं। आपके जैसा कोई दूसरा इस दुनिया में नहीं है, इसलिए जो आप कर सकते हैं वो कोई दूसरा नहीं कर सकता।